मुंह से निकली बात सच्ची नहीं होती और मैं तुम्हें पसंद नहीं तो कोई बात नहीं। हर किसी की पसंद अच्छी नहीं होती। हमसे मिलने आओ तो अपने कदे दिल की आग को ठंडा करके आना, वरना हम तो 100 नंबर की गाड़ी में बैठ कर जाएंगे लेकिन तुम 108 में लेट कर जाओगे।